कभी कभी हमारे द्वारा न चाहते हुए भी गलतियां हो जाती हैं, जैसे अभी मेरे लैपटॉप में आवाज नहीं आ रहा है। हम इसे बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। तो चलिए आपको बताते हैं। बताने से पहले आपसे एक निवेदन करना चाहता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आपका दोस्त कर्ण कुमार। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने कीवर्ड में म्यूट बटन को एक बार चेक कर ले। अगर यहां तक सही है तो अब आपको कंट्रोल पैनल ओपन करना है। इसके बाद आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा हार्डवेयर एंड साउंड के नाम से। सिंपल आपको इस पे क्लिक करना है। अब इसके बाद आपको साउंड वाले पे क्लिक करना है। अभी आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको बीच वाला में ब्लैक एरो दिखाई दे रहा होगा। आपको स्पीकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपको नीचे कोने में प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है। अभी आपको सबसे नीचे में डिवाइस यूसेज के ऑप्शन में डोंट यूज दिस डिवाइस डिसेबल दिख रहा होगा। सिंपल अब आपको इस पे क्लिक करना है। अब आपको ऊपर वाले पे क्लिक करके एनेबल कर लेना है और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए कैसा लगा आपको ये वीडियो, कमेंट जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।